सो हेलो एवरीवन, और अभी हम मैम के साथ हैं और कुछ आपको शेयर करते हैं क्या बेनिफिट हेल्थ के मैम को आए। तो मैम आपका गुड नेम? श्रीमती लता भार्गवे है मेरा नाम। ओके, अभी आपने क्या क्या प्रोडक्ट, मतलब आपको क्या क्या दिक्कत थी वैसे? मुझे पैर में बहुत दर्द थी और घुटने जो है वो उसमें बहुत चलने में तकलीफ हो रही थी। मुझे दर्द होता था, कट कट की आवाज़ आती थी। अच्छा, तो आपको मतलब आप कैसा है, बताओ, ठीक है पहले से? अब हाँ, प्रशांत जी से मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने जो है वो मुझे कुछ प्रोडक्ट्स इशू किए थे। उसमें से स्पिरुलिना और दूसरी है ग्लूकोजामाइन और तीसरी कैल्शियम। तो आप ये रेगुलर खाए आपने? हाँ, 1 महीने तक मैंने लगातार लिए हैं। अब कैसा है? अब मेरी वो कटकट की आवाज आनी बंद हो गई। आज मैं पालथी मार के बैठ पाई हूँ। इतनी देर तक मुझे बिल्कुल दर्द नहीं हुआ, इसलिए मैं प्रशांत जी का बहुत धन्यवाद करती हूँ। थैंक यू मैम, थैंक यू। मतलब आपको प्रॉपर रिलीफ है ना? हाँ बिल्कुल। चलो, मैम ने भी आज फिर से प्रोडक्ट मंगाए मैम के। आज मैंने फिर से प्रोडक्ट मंगवाया क्योंकि मैम को यूजफुल रिजल्ट आया। तो माय डियर फ्रेंड, अगर आपके नियर एरिया में किसी को भी हेल्थ में कोई भी इशू हो रिगार्डिंग बोन्स पेन, बैक पेन एंड कार्टिलेज, तो कॉन्टेक्ट अस विद दिस। थैंक यू सो मच।